रात के ठीक 3:10 बजे आरव अपने कमरे में अकेला पढ़ाई कर रहा था। घर में इतना सन्नाटा था कि घड़ी की टिक टिक भी डरावनी लग रही थी। तभी नीचे से पापा की आवाज आई, आरव नीचे आ, पानी ले आ। आरव चौंक गया, उसका दिल जोर से धड़कने लगा। वो धीरे से बोला, पापा आप तो गांव गए हो। अचानक उसका फोन वाइब्रेट हुआ। स्क्रीन पर एक मैसेज चमका, घर के अंदर मत आना। आरव के हाथ कांपने लगे। उसी पल सीढ़ियों से तेज कदमों की आवाज आने लगी, धक धक धक। कोई ऊपर आ रहा था, लेकिन कोई दिखाई नहीं दे रहा था। आरव समझ चुका था वो आवाज पापा की नहीं थी। और फिर लाइट अपने आप बंद हो गई।